ये दोनों माँ बेटी है। हाँ। के बारे में भी कुछ इन्फॉर्मेशन देंगे। कुछ लोग जानवर लेके जाते हैं, फीमेल है, दोनों भी फर्स्ट टाइम बच्चे देंगी, दो दो दांत की हैं दोनों। बच्चे भी अच्छे होंगे, नटिया वाले बच्चे होंगे इसके। जी, ये भी दूसरी बार क्रॉस हुई है। 4 दांत की है और दूसरी बार हाँ। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, वेलकम टू अगेन एक न्यू वीडियो। फाइनली आज फिर हम आ चुके हैं हबीबी गोट फार्म मुरादाबाद डिंगरपुर में, और अल्हम्दुलिल्लाह आज फिर एक लॉट आया हुआ है। ज़बरदस्त लॉट है, खूबसूरत बरबरी बकरी, गुलदार, बड़े फ्रेम की भी हैं, दूध वाली, गाभिन, सब चीज़ अवेलेबल है और काफ़ी क्वांटिटी में माल है। पिछली बार छोटा लॉट था, वो बिक गया था। अल्हम्दुलिल्लाह इस बार काफ़ी बड़ा लॉट है और सब फॉर सेल का है। बिलाल भाई से जानेंगे क्या वगैरह रेट है और गाभिन क्या है और क्या नहीं, और दवाई के बारे में भी कुछ इन्फॉर्मेशन देंगे। कुछ लोग जानवर लेके जाते हैं तो उनकी PPR या कोई और बीमारी डिसीज़ हो जाती है, तो वो भी बताएंगे। तो कैसे करके बकरी लेकर जाएं जिससे आपका बकरा या बकरी 95% बीमार नहीं पड़ेगी। ठीक है, चाहे सफ़र लंबा हो या छोटा हो, चाहे एक जानवर लेके जाओ चाहे 100 लेके जाओ। अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत बिलाल भाई? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह बढ़िया। बिलाल भाई आज कितनी बकरी अपने पास अवेलेबल है? ये अब्दुल भाई मिक्स है, इसमें बकरी भी हैं और बकरे भी हैं। अच्छा, ये मिक्स लॉट है। ये 50 पीस का लॉट है ये। 50 पीस का जी। लॉट है। इसमें बकरी कितनी है अपने पास? बकरी तकरीबन 20 बकरी होंगी। 20 बकरी? हाँ। 20 बकरी है और बाकी बकरे हैं। हाँ बाकी बकरी 20 बकरी है और बाकी ये सब फॉर सेल के ना? सब बिका फॉर हुआ सेल तो के माल लिए नहीं है ना इसमें कुछ? सब फॉर सेल के लिए। सब फॉर सेल के लिए। चलिए बकरे भी बताएंगे और कुछ बकरी भी दिखाएंगे। चलिए बिलाल भाई कुछ बकरी दिखाएं, फिर बकरे भी इंशाल्लाह दिखाएंगे। हाँ बकरी दिखाते हैं इंशाल्लाह। तो आप क्वालिटी देख ही रहे होगे सामने, जो भी होगी सब ईमानदारी का होगा। गाभिन है तो गाभिन ही बोली जाएगी, खाली है तो खाली बोली जाएगी। ठीक है, क्वालिटी आपके सामने है। ये देखिए दो बकरी फीमेल है, दोनों भी फर्स्ट टाइम बच्चे देंगी, दो दो दांत की हैं दोनों। दोनों फर्स्ट है और दो दांत पे है। ये बकरी हाँ। एक ये बकरी थी और एक ये बकरी थी जी। ये फर्स्ट टाइम की है। हाँ। ये तीसरी बार बच्चे देगी। ये तीसरी बार बच्चे देगी। ये भी बड़े और फ्रेम में है। फ्रेम भी इसका बड़ा है। जी। बिलाल भाई आपने बताया तीसरी बार बच्चे देगी, मतलब कितना टाइम ले लेगी? ये भी एक आध महीने में बच्चे दे देगी। एक आध महीने में बच्चे दे देगी। तैयारी में है देखिए। ठीक है, और क्वालिटी भी अच्छी है। मतलब कलर फ्रेम बड़ा है, कानों की भी क्वालिटी अच्छी है और बच्चे भी अच्छे होंगे, नटिया वाले बच्चे होंगे इसके। जी। बाकी एक ये खस्सी है अपने पास। ये खस्सी वाइट में रहेगा? हाँ ये हंसा क्रॉस है। हंसा क्रॉस में रहेगा। हाँ, मोटे हाथ पैर का बच्चा है, बढ़िया। डबल हड्डी जिससे बोलते हैं, डबल बोन। डबल हड्डी में है। सही है, और 6-7 महीने का बच्चा भी। हाँ ये फॉर सेल के लिए है। फॉर सेल के लिए। और चलिए बिलाल भाई इसका रेट ट्रांसपोर्ट हो बताइए ना इस बकरे का। जी। इसका रेट बताइए। ये अब्दुल भाई फाइनल 17,000 रुपये में पड़ जाएगा। 17,000 का ट्रांसपोर्ट रहेगा पार्टी का। ट्रांसपोर्ट पार्टी का रहेगा और ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट ऑल इंडिया रहेगा। ठीक है, ट्रांसपोर्ट हो जाएगा। अभी थोड़े गंदे हैं, नहाए धोए नहीं है, वरना ये बहुत शाइनिंग। बरसात का मौसम है ना, इस टाइम नहाने वहाने का कोई सीन नहीं है। हाँ। ये देखिए एक और बड़े फ्रेम की बकरी, ये देखिए माशाल्लाह। वाइट आँख में है ये वाइट आंख में रहेगी। मुंडी। मुंडी क्वालिटी देख लीजिए, कलर पैटर्न। अभी क्या डिटेल है इसकी बिलाल भाई? ये अपनी पास क्रॉस हुई है आके अब्दुल भाई, मतलब CIRG वाला जो ब्रीडर है उसी से क्रॉस ये हुई अपने है। पास काफी टाइम से है भी, ऐसा नहीं है कि नई बकरी है, टाइम हो गया यही क्रॉस हुई है। पिछली वीडियो में भी दिखी थी लोगों पिछली ने। वीडियो में थी ये। और 4 दांत की, ये भी दूसरी बार क्रॉस हुई है। 4 दांत की है और दूसरी बार हाँ क्रॉस हुई है। क्रॉस हुए कितना टाइम हो गया बिलाल भाई? हो गए इसको लगभग 1 महीना हो गया। 1 महीना हो गया। ठीक है, मतलब 100% रुकी गई होगी अब, क्योंकि दोबारा हीट पर नहीं आई है ये। अच्छा। हाँ। चलिए जो जैसे बकरी जो भी हम दिखा रहे हैं या गाभिन दिखा रहे हैं, इसमें 98% 95% आपकी गाभिन होगी जी। अदरवाइज और कहीं आपको मैंने देखी होगा, वीडियो देखी होगी, अपने पास अब्दुल भाई ब्रीडर रहता है ना, जो भी बकरी खाली होती है आके क्रॉस हो जाती है। हम कई जगह ऐसा हुआ है हमारे साथ, हम खाली बकरी बोल के दिए हैं और माशाल्लाह बहुत अच्छे बच्चे दिए उन्होंने जाके। अच्छा। हाँ। मतलब आपको कंफर्म नहीं था? हाँ। फिर भी वो गाभिन निकली? फिर भी गाभिन निकली, क्योंकि क्रॉस हो जाती है तो बकरी गाभिन हो ही जाती है। चलिए ठीक है। तो बिलाल भाई जैसे ये सभी बकरियां आपने 20 बताई हैं, 20 बकरी, जैसे ये बकरी हो गई, ये बकरी हो गई, ये बकरी हो गई, ये सब बकरी, अभी बकरे भी कुछ दिखा देंगे। ये बकरी हो गई, ये दोनों माँ बेटी है देखिए। ये दोनों माँ बेटी है। हाँ। ये दोनों। जी। सही है। तो बिलाल भाई जैसे ये बकरी हमारे पास 20 है। जी। ये पट में आएगी? हाँ ये पट में आएगी। ये भी सेट है, एक माँ है इसकी और बेटी यही है। बकरी दिखाते हैं। ये तो ये हो गई, ये माँ और ये बेटी, ये इसकी माँ है। हाँ ये मुंडी इस वाली की
इसने फर्स्ट टाइम बच्चा दिया था, दूसरी बार ये अपनी यहाँ क्रॉस हुई आके। यहाँ क्रॉस भी हो गई है। हाँ, क्वालिटी पूरा देख लीजिए, सेट एकदम हिरन चाप है। पूरा सेट बेचेंगे भी इसको। हाँ, हॉर्स कान में एकदम, किसी को अगर चाहिए तो दोनों ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट करवा देंगे। चलिए ठीक है, ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट हो जाएगा। हाँ। और गाभिन कितने महीने की बता रहे हैं आप? गाभिन अब्दुल भाई अपने पास ही हुई आके, ये फिर भी एक आइडिया, हो गए इसको 15-20 दिन हो गए। 15-20 दिन हो गए। अपने ब्रीडर से ही 2 दांत की अभी फर्स्ट टाइम का बच्चा है ठीक है। इसका। हमने इसको दिखाया इस वो भी बकरी को? फीमेल है, इसको नहीं दिखाया है। ये भी अपने पास लगभग अब्दुल भाई 1.5 महीना हो गया इसको, 2 महीना अपने पास। 2 महीने हो गए इसको? हाँ, काफ़ी टाइम से है। इसका थन छोटा बड़ा था, उसका थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट करके दोनों सेंटर में आ गया सेट हो है। गया है। हाँ। चलिए बिलाल भाई, अब हमने मोस्टली ज़्यादातर दिखा दी, काफ़ी बकरी हैं तो एक एक करके नहीं दिखाएंगे, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। जी। बिलाल भाई, जैसे आपने अभी बकरी दिखाई, अपना रेट वगैरह क्या है? मतलब एक रेट स्टार्टिंग अब्दुल रेट भाई अपने पास जो रीजनेबल रेट है वो बताना। हाँ, 15,000 रुपये की आती है अच्छी क्वालिटी की बकरी। अच्छी क्वालिटी की 15,000 की है। हाँ। बाकी आप क्वालिटी वैसी लेंगे तो 10,000 की भी हाँ, मिल जाएगी। बकरी तो 10,000 की भी आती है, 8,000 की भी आती है, 9,000 की भी आती है, सब तरह की आती है। और खाली क्वालिटी के ऊपर रेट रहते हैं। अच्छा, जो 15,000 आप बता रहे हैं, इसमें गाभिन बकरी होगी? गाभिन बकरी रहेगी, फुल लोडेड रहेगी। फुल लोडेड रहेगी। हाँ, अगर कोई रिक्स वाली बात नहीं रहेगी कि हाँ ये इतने दिन की गाभिन है, ये नहीं है। उसकी तो गारंटी आप ले रहे हो ना? बिल्कुल गारंटी लेंगे। इन केस अगर ऐसा होता है, उसकी गारंटी भी आप ले रहे हो? बिल्कुल गारंटी ठीक है। आज जैसे किसी को खाली चाहिए, खाली भी दे देंगे। खाली का क्या रेट है? खाली अब्दुल भाई 10 से 12,000 रुपये। 10 से 12,000। हाँ, क्वालिटी यही रहेगी? कोई कंप्रोमाइज़ तो नहीं है? मतलब खाली बोल दिया तो कंप्रोमाइज़ करोगे आप? नहीं नहीं नहीं। नहीं, ऐसा नहीं है ना, क्वालिटी यही रहेगी। बस फ़र्क इतना रहेगा, वो क्रॉस हो चुकी होगी और ये क्रॉस नहीं होगी। चलिए ठीक है। हमने बिलाल भाई बकरियां दिखा दी, जैसे ये बकरी थी, वो बकरी थी। कुछ बकरे भी हैं अपने पास। हाँ, बकरी ये है देखो, ये बकरे हैं ना? 5 से 6 महीने वाले बच्चे हैं ये 6-6 महीने का। मतलब किसी को 2027 के लिए 6-6, 7-7 महीने के बच्चे चाहिए तो इस टाइप के बच्चे भी अवेलेबल हैं। और इनकी एज जो रहेगी वो 6, 7, 8 महीने की रहेगी। हाँ। और बॉडी वेट क्या रहेगा बिलाल भाई इनका? बॉडी वेट अब्दुल भाई वही 18 kg, 20 kg, 22 kg, 25 17 kg। kg, 20 kg, 22 kg ये बच्चे हैं। हाँ, 25 kg तक के बच्चे हैं इसमें। ये बच्चे हैं। हाँ, बस सब शानदार क्वालिटी में है, अच्छी क्वालिटी के बच्चे हैं सब। तो ये 2027 के लिए कुर्बानी के लिए किसी को लॉट में चाहिए बच्चे जी। 10, 20, 30, 40, 50 जितने भी चाहिए सब हो जाएगा। हाँ बिलाल भाई, एक चीज़ और आपसे आज रिक्वेस्ट करूँगा जी। क्योंकि देखो बरसात का टाइम है। हाँ हाँ। ठीक है, तो अभी भी 1-2 बकरे गए थे तो उनको थोड़ी दिक्कत आ गई थी। अच्छा अच्छा। तो आगे से आप ऐसा करना, मतलब वैक्सीन वगैरह लगा के देना। वैक्सीन मतलब वो वैक्सीन नहीं, वैक्सीन का मतलब है कि आप जैसे, आपको तो पता ही है, फिर भी मैं एक बार क्लियर कर देता हूँ। स्क्रीन पे अपने चल रही है मेलोनेक्स। ये एक इंजेक्शन आता है, ठीक है। जैसे आप कोई बकरी या बकरा लेते हैं तो ये ट्रांसपोर्ट जैसे आपके होते हैं 15, 20 या 10 या 2 जो भी होते हैं, हाँ। ठीक है। तो ट्रांसपोर्ट करने से पहले 15 मिनट पहले हमें उनको देना है वज़न के हिसाब से। वज़न मतलब कितना होना चाहिए? 20 2 किलो। ml या 3 ml तक दे। हाँ, वो 2-3 ml वो तो आपको पता ही है। 20 kg, 25 तो kg, आगे 30 से kg तक। कोशिश करिए जी। माल जो भी दें तो इस तरीके से दें ताकि आगे किसी को। PPR की वैक्सीन भी अब होने वाली है इनकी। अच्छा। डिवॉर्मिंग कर दी है। हाँ, डॉक्टर साहब बुलवाए थे, आपने देखी होगी वीडियो इंस्टाग्राम पे। वो PPR भी करने वाले हैं 1-2 दिन में। ठीक है, अच्छी बात है क्योंकि अभी थोड़ी सी बरसात की वजह से, बरसात में आती है दिक्कत आती क्योंकि है। हम लोगों का क्या काम है बिलाल भाई, किसी का नुकसान ना हो। हाँ। अभी तक हमने जब से वीडियो बना रहे हैं किसी का नुकसान नहीं हुआ, तो नेक्स्ट टाइम भी किसी का नुकसान ना हो। हाँ, बस सही है। ठीक है। बाकी वैक्सीन की और डिटेल चाहिए वो दे देंगे। बकरा पहुंचने के बाद क्या देना है, उससे पहले क्या देना है, जिससे आपके बकरे को मतलब थकावट नहीं होगी, सूजन नहीं आएगी, दर्द नहीं होगा, ये कोई भी दिक्कत नहीं आएगी अगर वो इंजेक्शन। हाँ, कहीं भी अगर माल भेजते हैं अब्दुल भाई तो हम एक बार बोल देते हैं पार्टी से कि जानवर को अच्छे से चेक कर लेना। अगर कोई भी दिक्कत आए तुरंत एक बार डॉक्टर को दिखा देना। क्योंकि अगर ट्रीटमेंट में थोड़ा सा भी लेट होता है तो जानवर फिर हाथ से निकल जाता है। हाथ से अगर टाइम पे ट्रीटमेंट मिलता है जानवर को तो वो अच्छा रहता है। फिर भी जैसे कोई अगर ले जाता है, नहीं भी बताता है, कहता नहीं मेरे को ऐसे दे दो, फिर भी आप हेल्प तो कर ही देते हो। हाँ बिल्कुल, कोई भी फोन आता है तो रात में, दिन में, किसी टाइम भी अगर कोई ऐसी दिक्कत आती है तो वो कर देते हैं। जी। चलिए, हबीबी गोट फार्म मुरादाबाद डिंगरपुर पे थे और ये लॉट है। इसमें आपको जो चाहिए फीमेल्स, मेल और अच्छे अब बकरे चाहिए, बड़े चाहिए, वो भी मिल जाएंगे। अभी एक लॉट है ये छोटे बच्चों का 6-7 महीने का, क्योंकि डिमांड ही अभी इसी बच्चों की आ रही है। तो बिलाल भाई क्या नंबर रहेगा अपना? अब्दुल भाई अपना एड्रेस रहेगा मुरादाबाद संबल रोड डिंगरपुर। नंबर रहेगा 97 563 10 313।
चलिए ठीक है, अभी भी गोट फार्म पे थे। ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट हो जाएगा, ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट। किसी को सिंगल डबल चाहिए वो भी इंशाल्लाह मिल जाएगा, और लॉट में चाहिए तो लॉट तो अल्हम्दुलिल्लाह जाते ही रहते हैं। और यहाँ से गाड़ी सुविधा है, चाहे वो बंगाल हो, महाराष्ट्र हो, यूपी हो, बिहार हो, कहीं भी हो, अल्हम्दुलिल्लाह सब जगह सर्विस है। चलिए अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।